হ্যালো ফ্রেন্ডস, ওয়েলকাম টু মাই নিউ ভিডিও ব্লগ। আজকের আমার ভিডিও ব্লগটি হলো বিপর্যস্ত হয়ে গেছে গুজরাট সহ আমাদের এই মুন্দ্রা এবং রয়্যাল টাউনশিপ। তো এখানে একটা খুব বড় সাইক্লোন বিপর্যয় আছড়ে পড়তে চলেছে এই মানভি এবং মুন্দ্রা ও কচ্ছ ডিস্ট্রিক্টে। তো তারই একটা ছোট্ট ভিডিও ব্লগ বানাচ্ছি আজকে। রয়্যাল টাউনশিপে এই বিপর্যয়ের কারণে পুরো বিপর্যস্ত হয়ে গেছে, কারণ এত বৃষ্টি এবং হাওয়া হচ্ছে। এখানে পুরো চারিদিকটাই জলমগ্ন হয়ে গেছে। এখানে খেলার মাঠ, রাস্তা, এমনকি বাস যেখানে দাঁড়ায় বাস স্ট্যান্ড ও পুরো জলমগ্ন হয়ে গেছে এবং জলে ভর্তি হয়ে পুরো পুকুরের মতো অবস্থা হয়েছে। তো আপনারা তো জানেন এখানে বিপর্যয় নামে একটা সাইক্লোন, যেটা মানভি থেকে প্রায় 150 কিলোমিটার দূরে নারায়ণ সরোবর কোটেশ্বর টেম্পলের কাছে ওটা ল্যান্ডফল হবে। এখনও ল্যান্ডফল হয়নি, কিন্তু তারই ইফেক্ট এখানে চলছে। প্রচণ্ড হাওয়া, তীব্র গতিতে হাওয়া এবং খুবই বৃষ্টিপাত হচ্ছে। তো আপনারা দেখতে পাচ্ছেন এখানে প্রচণ্ড সারাদিন ধরে বৃষ্টি হয়ে চলেছে। তো পুরো রাস্তাঘাট জলমগ্ন হয়ে গেছে। তো আপনারা দেখুন আমার এই ভিডিও ব্লগ এবং আমার চ্যানেলের সঙ্গে থাকুন। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू वीडियो ब्लॉग। आज का मेरा वीडियो ब्लॉग है, मैं विपर्यस्त हो गए गुजरात, मुंद्रा एंड मानवी। तो इसी का ही छोटा सा एक वीडियो क्लिप बना रही हूँ कि यहाँ का ये रॉयल टाउनशिप मुंद्रा में पूरे दिन इतना पवन चल रहा है और बारिश भी हो रहा है कि पूरा पानी हो गया। ये रास्ता, ये प्लेग्राउंड और फास्ट ट्रेन पूरा पानी से भर गया। यहाँ इलेक्ट्रिक जो पोल था वो भी गिर गया और छोटा मोटा जो भी पेड़ था छोटा मोटा वो भी सब गिर गया। ये आज का मेरा वीडियो ब्लॉग आप देखिए और कैसा लग रहा है मेरे वीडियो ब्लॉग। ये पानी बहुत ज़्यादा ज़ोर से हवा चल रहा है और बारिश भी हो रहा है। इसमें मेरा एक छोटा सा वीडियो क्लिप मैं मेरे चैनल में रख रही हूँ, आप देखिए और अच्छा लगा तो मेरे चैनल के साथ रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये मुंद्रा रॉयल टाउनशिप आदानी ग्रुप का ही वीडियो है और आप देखिए मेरे चैनल के साथ रहिए। तो फ्रेंड्स, आप समझ पा रहे हैं कितना भयंकर तूफान आ रहा है। ये अभी आने में लैंडफॉल होने में कुछ देर बाकी है। अभी ये मानवी बीच का जो नज़ारा है बहुत भयंकर है। यहाँ का दुकान सब उड़ गया, सब हवा में लेके गया और पानी भी अंदर चला आ रहा है बीच में। अब देखिए बहुत भयंकर परिस्थिति है यहाँ और इतना हवा का इतना तेज़ हवा चल रहा है कि वहाँ दुकान का जो छत है वो सब उड़ के जा रहा है। आप देख पा रहे हैं कैसे बहुत भयंकर तूफान है ये जो विपर्यय चल रहा है यहाँ कच्छ डिस्ट्रिक्ट और गुजरात ये भुज अंचल में। इस साल हमने इधर आए हैं तो ये पहली बार दिख रहा है ऐसा तूफान भी यहाँ भी होता है, क्योंकि ऐसा तूफान हमारा बंगाल में ही ज़्यादा होता है, बंगाल, बांग्लादेश और उड़ीसा अंदर में। तो बट यहाँ भी ऐसे ही तूफान हो रहे हैं। हम तो पहली बार ऐसे दिख रहे हैं। आप और मेरे चैनल में मैं डाल रही हूँ, आप देखिए और कैसा लग रहा है। और अगर अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल के साथ रहिए और प्लीज़ सब्सक्राइब